हेलो व्हाट्सअप गाइस, कैसे हैं आप सब। होप है आप सब अपना खूब सारा ख्याल रख रहे होंगे। तो गाइस, मैं आज आपके सामने एक मैकेनिकल कीबोर्ड लेके आया हूँ। ये एक गेमिंग मैकेनिकल कीबोर्ड है, जो कि आता है आंट ई स्पोर्ट्स के तरफ से। मुझे उम्मीद है आप में से बहुत लोगों ने इस कीबोर्ड के बारे में ऑलरेडी बहुत सारी चीज़ें सुनी होंगी, बहुत सारे वीडियोस देखे होंगे। सो ये मेरा अनबॉक्सिंग एक्सपीरियंस है और मैं अपने तरफ से आपको रिव्यूज़ बताऊंगा क्यों ये एक बेस्ट कीबोर्ड आप कंसिडर कर सकते हैं इस प्राइस बजट में, और इसके क्या क्या फीचर्स है जो कि आप कंसिडर कर सकते हैं बिफोर बाइंग दिस लैपटॉप। सो ये आंट ई स्पोर्ट्स की तरफ से MK1000 लैप कीबोर्ड है। सो इसके कंपटीशन में एक दूसरा कीबोर्ड आता है कॉस्मिक बाइट का CBGK16 फायरफ्लाई। वो भी काफ़ी पॉपुलर, काफ़ी अच्छा कीबोर्ड है, बट मैंने पर्सनली इस कीबोर्ड को प्रेफर किया क्योंकि मैंने इसका एक हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस लिया था, मेरे एक फ्रेंड के पास भी है। सो मुझे काफ़ी पसंद आया इसके क्लिक्स, इसके जो स्विचेस हैं काफ़ी मुझे अच्छे रिस्पॉन्सिव स्विचेस लगे। सो इसकी फ़ीचर्स की बात कर ले तो इसमें आप देख सकते हैं, इसमें आता है ऑटोम्यू का ब्लू स्विचेस। ये एक ब्लू स्विच बेस्ड कीबोर्ड है। जैसा कि आपको पता होगा कि मैकेनिकल कीबोर्ड में 3 टाइप के स्विच यूज़ हो सकते हैं। पहला है ब्लू स्विचेस, दूसरा है ब्राउन स्विचेस और तीसरा है रेड चेरी स्विचेस। सो तीनों स्विचेस का अलग अलग फंक्शन है, अलग मैकेनिज़्म है कैसे वो ऑपरेट करते हैं। आप अपने अकॉर्डिंग, जैसी आपकी रिक्वायरमेंट है उसके अकॉर्डिंग आप किसी भी स्विच के लिए जा सकते हैं। मैंने पर्सनली प्रेफर किया ब्लू स्विचेस क्योंकि मुझे इसकी क्लिकनेस बहुत पसंद है। जिस तरह से क्लिक आवाज़ करते हैं, जो इसका प्रॉपर टेक्टाइल है, मुझे काफ़ी पसंद आया, जो मुझे बहुत हेल्प करता है अगर आप टाइप करते हैं फास्ट, अगर आप कोडिंग करते हैं, तो उस केस में ये ब्लू स्विचेस स्पेशली बहुत यूज़फुल है। इसकी और फीचर्स की बात कर ले तो इसमें आपको मिलता है मल्टी कलर बैकलाइट लाइटिंग, जैसा कि आप इमेज में देख सकते हैं। इसमें फुल RGB कीबोर्ड है ये, बट इसमें एक चीज़ आपको है कि इसमें आप पूरे कीबोर्ड का एक लाइट नहीं रख सकते, एक ही कलर नहीं रख सकते हैं। हर एक रोज़ का डिफरेंट कलर रहेगा। अगर आप इसको स्टैटिक मोड में भी रखेंगे तो हर एक रो का डिफरेंट कलर रहेगा। बट इसमें अलग अलग अराउंड 10-12 डिफरेंट लाइटिंग मोड्स हैं। उसके अकॉर्डिंग आपका पैटर्न चेंज होगा। अगर आपको दूसरे टाइप का पैटर्न चाहिए अगर, तो वो है इसमें ये फीचर्स हैं। मैं वो आपको डिटेल में आगे बताऊंगा जब हम इसका प्रॉपर हैंड्स ऑन करेंगे। सो बाकी चीज़ें देख लीजिए। ये है TKL मैकेनिकल बैकलाइट गेमिंग कीबोर्ड, और ये 10 की लेस मैकेनिकल कीबोर्ड है। ये फुल कीबोर्ड नहीं है। इसमें आप देखेंगे नम पैड का ऑप्शन नहीं है। सो देयर इज़ नो नम पैड, बट ये बहुत कॉम्पैक्ट है। मुझे इसका यही पैटर्न बहुत अच्छा लगता है। ये कॉम्पैक्ट है, आपके डेस्क पे ज़्यादा स्पेस नहीं लेगा, और नम पैड की मुझे इतनी भी ज़रूरत पड़ती नहीं है, इसलिए मैंने इसको प्रेफर किया। बॉक्स को देख लेते हैं चारों तरफ से। साइड में देख लीजिए, कुछ इस टाइप से आपको बॉक्स दिखेगा। पीछे जैसा कि मैंने आपको बताया, डिफरेंट फंक्शंस, आप शॉर्टकट फंक्शंस यूज़ करके अपना कुछ चेंजेस कर सकते हैं। फ्लो ऑफ फंक्शन प्लस राइट एरो की से आप कलर फ्लो एडजस्ट कर सकते हैं। फंक्शन प्लस लेफ्ट की से आप स्पीड को स्लो कर सकते हैं। सो ये कुछ डिफरेंट शॉर्टकट्स है जो कि आप अप्लाई कर सकते हैं अपने कीबोर्ड को ऑपरेट करते वक्त। सो इसकी प्राइस की बात कर लें तो इसका प्राइस, जैसे कि बॉक्स पे देख सकते हैं आप, 4999 लिखा हुआ है, बट ये अमेज़ॉन पे आपको इजीली 2100 to 2300 के बीच मिल जाएगा। मैंने इसको अराउंड 2100 में परचेज़ किया है। ये कुछ इसकी और स्पेसिफिकेशंस है। कनेक्टिविटी USB
कलर इसका ब्लैक है। दिस इज़ वेट, इट वेज ओनली 820 ग्राम्स। मैकेनिकल कीबोर्ड होने के बावजूद ये काफ़ी लाइट वेट आपको फील होगा। इसमें मटेरियल जो यूज़ हुआ है मेटल प्लस ABS। जो इसकी प्लेट है वो मेटेलिक प्लेट है और इसकी जो बॉडी है आउटसाइड से वो फुल ABS प्लास्टिक से बनी हुई है। काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी है इसकी। और केबल की बात करें तो 1.5 मीटर ब्रेडेड केबल आपको मिलेगी जी। ब्रेडेड केबल की एक खासियत है कि आपको लॉन्ग लाइफ प्रोवाइड करती है और वियर एंड टियर होने का खतरा बहुत ही कम रहता है इसमें। डायमेंशन की बात करें तो 440 × 130 × 40 mm डायमेंशन है इसकी। और स्विच जैसा कि मैंने बताया ऑटोमी की तरफ से ब्लू मैकेनिकल स्विचेस इसमें यूज़ हुए हैं। ऑटोमी एक बहुत ही अच्छा ब्रांड है जो काफ़ी अच्छे क्वालिटी के स्विचेस बनाता है। बाकी जो आपको दूसरे कीबोर्ड मिलेंगे कुछ कॉस्मिक बाइट के भी मॉडल हो गए, कुछ रेड ड्रैगन के, रेड गियर के, उसमें आप देखेंगे सिर्फ ब्लू मैकेनिकल स्विचेस रहेगा। वो कुछ खास कोई फेमस कंपनी के ब्रांडेड स्विचेस यूज़ नहीं करते हैं। बट इस कीबोर्ड की एक ख़ास बात है कि इसमें ओटोमी के ब्लू स्विचेस यूज़ हुए जो कि काफ़ी रोबस्ट स्विचेस बनाता है। आपको यूज़ करते वक्त बहुत मज़ा आने वाला है। इसकी कॉम्पैटिबिलिटी की बात कर ले तो विंडोज़ एंड मैक दोनों के लिए कॉम्पैटिबल है ये, जैसा कि आप देख सकते हैं। ये कुछ इस टाइप से इसका बॉक्स है। फटाफट मैं इसकी अनबॉक्सिंग आपको दिखाता हूँ। चलिए इसको अनबॉक्स कर लेते हैं अब। ये कुछ इस टाइप से इसका इंटरनल बॉक्स है। ऊपर आपका मेन कीबोर्ड है, इसको हम साइड में रखते हैं। अंदर बॉक्स कंटेंट्स की बात कर लेते हैं। एक बॉक्स कंटेंट्स में आपको वेलकम लेटर मिलता है आंट ई-स्पोर्ट्स की तरफ से, कुछ इस टाइप का। उसके बाद आपको एक स्कैन कूपन मिलता है वर्थ ₹500 वर्ल्ड ऑफ वॉरशिप्स गेम का। इसको आप इन ऐप परचेज के लिए यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है आपका वारंटी एंड यूज़र मैनुअल, इसको भी साइड में रखते हैं। बॉक्स में और कोई कुछ नहीं है, हम बॉक्स को भी साइड में रख देते हैं। तो चलिए दोस्तों, मैंने अनबॉक्स कर लिया है कीबोर्ड को। एक बार इसको आपको इसका फिजिकल अपीयरेंस दिखा देता हूँ। जैसा कि मैंने बताया था, इसमें एक आपको ब्रेडेड केबल मिलेगा। केबल क्वालिटी काफ़ी शानदार है दोस्तों, आप देख सकते हैं कितना अच्छी बिल्ड क्वालिटी है। बिल्कुल आपको प्रीमियम केबल की फील आने वाली है इसमें। और आप इसका USB कनेक्टर देखेंगे, वो भी गोल्ड प्लेटेड USB कनेक्टर है जो कि आपको काफ़ी हाई लेटेंसी प्रोवाइड करने वाला है। कीबोर्ड आप देख लीजिए। कीबोर्ड की भी बात करें तो बिल्कुल भी फ्लेक्स नहीं है कीबोर्ड में, बहुत ही सॉलिड इसका बिल्ड है। आप स्विच की बात कर लीजिए, देखिए कितना शानदार क्लिक साउंड आ रहा है आपको स्विचेस में। थोड़ी सी भी आपको एक्स्ट्रा नॉइज नहीं मिलेगी स्विचेस में। आई प्रॉमिस यू फ्रेंड्स, आपको बहुत मज़ा आने वाला है इस कीबोर्ड को यूज़ करके। मैंने पर्सनली यूज़ किया हुआ, आपको अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ मैं, आपको बहुत मज़ा आने वाला है इस कीबोर्ड को यूज़ करके। आप देख सकते हैं इसका डिज़ाइन कितना कॉम्पैक्ट है, कितनी कम स्पेस ले रहा है। ये मेरा लैपटॉप है, मैं लैपटॉप के सामने रखता हूँ तो ऑलमोस्ट मेरे लैपटॉप का जितना लेंथ है पूरा उसमें कवर हो गया। अगर आपके पास स्पेस की कमी है, आपके पास टेबल छोटा है, तो ये काफ़ी आपको हेल्पफुल रहने वाला है। आपको माउस के लिए बहुत ज़्यादा स्पेस मिलेगा। जो भी हमारे दोस्त गेमिंग करते हैं, कोडिंग करते हैं, काफ़ी बहुत ही अच्छा लैपटॉप है। इसकी बैक साइड बात कर लेंगे। बैक साइड में आपको ये एलिवेशन मिलेगा। ये एलिवेशन भी काफ़ी रोबस्ट है। मैंने बाकी लैपटॉप्स में देखा है, इतना सॉलिड बिल्ड नहीं होता। ये चीज़ें बहुत ही उसमें आप कह सकते हैं नाजुक सी होती है, वो
टूटने का डर बहुत रहता है, बट इसमें आप देखेंगे आपको बहुत अच्छा एलिवेशन मिल रहा है। ये देखिए, ऑलमोस्ट मैं आपको बताऊं तो इसमें आराम से 20 डिग्री का एलिवेशन तो मिल ही गया है, जो आपकी टाइपिंग एक्सपीरियंस को और भी ब्यूटीफाई करने वाला है। चलिए दोस्तों, मैं अब इसको लैपटॉप से कनेक्ट करके आपको दिखाता हूँ। देखिए, कनेक्ट करते हैं कैसे इसमें लाइटिंग पैटर्न्स आपको दिखेंगे। देखिए, ये लैपटॉप बिल्कुल रेडी टू यूज़ है। और जैसा कि मैं आपको कुछ इसमें शॉर्टकट यूज़ करके दिखाता हूँ कैसे आप इस कीबोर्ड के लाइटिंग पैटर्न को चेंज कर सकते हैं। सो फंक्शन और बॉटम एरो आप अगर प्रेस करेंगे तो इसकी लाइट की इंटेंसिटी कम ज़्यादा होगी। देखिए, अभी बिल्कुल बंद हो गया है। मैंने अप एरो प्रेस किया तो देन और इंक्रीज हुई, देन दिस इज द मैक्सिमम ब्राइटनेस, मैक्सिमम इंटेंसिटी ऑफ द एलईडी लाइट्स। सो आप देख सकते हैं कितना प्यारा लग रहा है आपका कीबोर्ड। अब सोचिए आपके रूम में अगर डिम लाइट है तो ये कीबोर्ड कितना शानदार लगने वाला है। ओके गाइस, चलिए मैं आपको अब इसका डिफरेंट टाइप्स ऑफ लाइटिंग पैटर्न्स दिखाता हूँ। सो विल प्रेस फंक्शन प्लस इंसर्ट की। देखिए, ये आपका फर्स्ट पैटर्न है। इसमें आप जिस भी की को प्रेस करेंगे वो की हाईलाइट हो जाएगी। उस की का जो भी कलर होगा वो आपको दिखने लगेगा। देखिए कितना ही प्यारा लग रहा है ये। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट इस पे, फंक्शन प्लस इंसर्ट। देखिए, ये भी एक अलग पैटर्न है। I'll show you नेक्स्ट इसमें आपको AWSD जो आपके गेमिंग कीज होते हैं उसको इसने हाईलाइट कर दिया, बाकी पूरे और इंक्लूडिंग दिस एरो कीज। सो आपकी जो गेमिंग कंट्रोल्स में जो भी कीज यूज होनी है, एस्केप, AWSD एंड अप, डाउन एंड लेफ्ट एरो कीज, ये इसने हाईलाइट कर दिया है। नेक्स्ट विल प्रेस अगेन फंक्शन प्लस इंसर्ट। ये देखिए कितना प्यारा लग रहा है। नेक्स्ट ये है। नेक्स्ट इज दिस वन। ये एक ब्रीदिंग पैटर्न में है। ये देखिए, इसमें आप जैसे ही प्रेस करेंगे एक आउटवर्ड पैटर्न में लाइट्स जलेंगी। नेक्स्ट ये पैटर्न है, देन दिस वन, then diagonal lights, then row wise lights, then comes again the static one. So this is the first one, this will be the default one. फिर आप अपने अकॉर्डिंग फंक्शन प्लस इंसर्ट की से चेंज कर सकते हैं। सो अगर दोस्तों मैं इसके फाइनल वर्डिक्ट की बात करूँ तो ये काफ़ी प्यारा लैपटॉप है। आप इसके एक एक कीज़ देख सकते हैं, कितने प्यारे साउंड कर रहे हैं कीज़। तो आपके टाइपिंग एक्सपीरियंस को और भी 4 चांद लगा देगा ये। देखिए, बिल्कुल भी लूजनेस नहीं है कीज में। अब बाकी लैपटॉप भी देखे होंगे आपने, आपको ऐसे वोबल करते हैं कीज, बट इसमें वो शिकायत आपको बिल्कुल नहीं मिलेगी। और इसमें सबसे बड़ी बात है, कैप्स लॉक की लाइट ऑलवेज ऑफ रहेगी जब कैप्स लॉक ऑफ है। जब कैप्स लॉक ऑन करेंगे आप तभी इसमें लाइट रहेगी। तो ये इसकी बहुत अच्छी चीज़ है। मैंने कॉस्मिक बाइट का भी कीबोर्ड एक बार यूज़ किया था, तो उसमें क्या होता है, कैप्स में ऑलवेज लाइट ऑन रहती है, बट वो जब आप कैप्स लॉक ऑन करेंगे तो एक उसमें हल्की सी लाइट चेंज हो जाएगी, तो आपको क्लियरली पता नहीं चलता कैप्स लॉक ऑन है कि ऑफ है। तो इस केस में आपको वो सब चीज़ें मिलेंगी। सो ओके गाइज, आई थिंक इट्स अ ग्रेट कीबोर्ड, यू कैन डेफिनेटली गो फॉर इट। अगर आप गेमिंग फील्ड से, अगर आप कोडिंग करते हैं, आपकी बहुत सारा टाइपिंग का काम रहता है, तो ट्रस्ट मी गाइज, दिस कीबोर्ड इज़ गोइंग टू हेल्प यू अ लॉट। आपको बहुत मज़ा आने वाला है।
Okay guys, thank you so much for watching this video. Please like this video and do subscribe to this channel. Thank you. We need your support. Thank you so much.